बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं इश्तियाक अमन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल फ़ाहिद इलेक्ट्रिकल टेक। तो आज की हमारी वीडियो है, ये एक ड्रायर की मोटर है, इसकी मुकम्मल रिपेयरिंग और इसको कलर वगैरह करेंगे, तो इसको न्यू कंडीशन में लेकर आएंगे। तो आपको दिखाते हैं वीडियो और इसकी रिपेयरिंग भी साथ में। तो वीडियो हमारी लाजमी अंत तक देखें और नई दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन मुसलसल आप तक पहुंचता रहे। तो वीडियो की तरफ चलते हैं, इसको खोलते हैं पहले।